चित्रकूट में राजा जनक ने अपने रनिवास समेत गुरु वशिष्ठ, मुनिवर विश्वामित्र तथा अन्य ऋषि मुनियों के उपदेश सुनते हुए कुछ दिन व्यतीत किए। फिर उनकी रानी सुनैना एक दिन श्री राम की माता कौशल्या, कैकेयी तथा सुमित्रा के शिविर में पहुंची। वैधव्य भोगती इन रानियों से मिलन का ये अवसर शोकपूर्ण होना स्वाभाविक ही था। इसके अतिरिक्त श्री राम, सीता तथा लक्ष्मण का 14 वर्षों के वनवास का प्रसंग भी कम शोकपूर्ण नहीं था। किंतु महारानी कौशल्या ने जो कुछ भी हो चुका था उसे विधि का विधान मानकर स्वीकार कर लिया था। उनका ये विश्वास भी दृढ़ हो गया था कि श्री राम, सीता तथा लक्ष्मण का वनगमन सबके लिए कल्याणकारी सिद्ध होगा। उन्हें चिंता थी तो भरत की, जो कुल दीपक थे और जिनके शील, नम्रता, भ्रातृप्रेम, भक्ति आदि की प्रशंसा करने में सरस्वती की बुद्धि भी जैसे सक्षम नहीं थी। लखनु राम सिय जाहु बन, भल परिणाम न पोचु। गहबरिहिया कह कौशला, मोहि भरत कर सोचु। ईश प्रसाद असीस तुम्हारी, सुत सुत बधु देव सरिबारी। राम सपथ में कीन्ही न काहू, सो करि कहूँ सखी सति भाऊ। भरत शील गुण विनय बड़ाई, भायप भगति भरोस भलाई। कहत सारदहु कर मत हीजे, सागर सीप की जाहि उलीचे। जानो सदा भरत कुल दीपा, बार बार मोहि करे महीपा। कसे कनक मनि पारखि पाए, पुरुष परिखि अहि समय सुभाए। अनुचित आजु कहब अस मोरा, शोक स्नेह सयानक थोरा। सुनि सुर सरि सम पावन बानी, भई स्नेह बिकर सब रानी। कौसल्या कह धीर धरि, सुनहु देवी मिथिलेश। को विवेक निधि बल्लभहि, तुम्हि सकई उपदेश। रानी राय सन अवसर पाई, अपनी भांति कहब समझाई। रखियहि लखनु भर
भरतु गवन ही बन, जो यह मत माने महीप मन। तो भल जतनु करब सुविचारी, मोरी सोचु भरत कर भारी। गूढ़ स्नेह भरत मन माही, रहे नीक मोहि लागत नाही। लखी सुभाव सुनि सरल सुबानी, सब भई मगन करुण रस रानी। नभ प्रसून झरि धन्य धन्य धुनि, शिथिल स्नेह सेध जोगी मुनि। सबुर निवासु बिधकि लखि रहियो, तब धरि धीर सुमित्रा कहेउ। देवी दंड जुग जामिनी प्रीति, राम मातु सुनि उठी सप्रीति। बेगी पाँव धारिय थलहि, कह स्नेह सती भाव। हमरी तो अब ईस गति, कै मिथिलेश सहाय। लखि स्नेह सुनि बचन विनीता, जनक प्रिया गवाय पुनीता। देवी उचित अस विनय तुम्हारी, दशरथ धरिनी राम महतारी। प्रभु अपने नीच हुआ दरहि, अग्नि धूम गिरि सिर तिनु धरहि। सेवकु राम करम मन बानी, सदा सहाय महेशु भवानी। रौरे अंग जोगु जग को है, दीप सहायक दिन कर सो है। राम जाई बनु कर सुर काजू, अचल अवध